अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज मेरे पास है इंडस फार्मा की प्रोडक्ट एंडोकास्ट 10 mg टेबलेट्स, जिसकी कंपोजिशन में मोंटिलोकास्ट 10 mg शामिल किया गया है। अगर एंडोकास्ट 10 mg टेबलेट्स की यूजेस की बात की जाए तो इसका इस्तेमाल बड़ों में होने वाली खांसी, दमा वाली खांसी, छाती में रुकावट, सांस की तंगी और मौसमी एलर्जी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। अगर एंडोकास्ट 10 mg टेबलेट्स की प्राइस की बात की जाए तो ये 474 रुपीज़ में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल है, और अगर इसकी पैकिंग की बात की जाए तो एक बॉक्स में 14 टेबलेट्स होती हैं। तो व्यूवर्स, ये थी मुख्तसर सी इन्फॉर्मेशन जो एंडोकास्ट 10 mg टेबलेट्स के बारे में थी। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।